रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं गुड़ से काची वाली सिवैयाँ बनाऊंगी और शोरबे वाली सिवैयाँ भी कह सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। चूल्हे के ऊपर कढ़ाई रख दी है। धुली हुई कढ़ाई को अच्छी तरह खंगाल लिया था। अब इसके अंदर 3 गिलास पानी डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है मेरे पास मोटी सिवैयों का पैक। इन सिवैयों को छोटा छोटा करके तोड़ लेना है। सिवैयों को छोटा छोटा तोड़ लेना है। कढ़ाई के नीचे अभी चूल्हा नहीं जलाया तो इसलिए कढ़ाई के ऊपर ही प्लेट को रख दिया है। बस इस तरतीब से सारी सिवैयों को तोड़ लेना है। तो ये देखें, ये है मेरे पास 3 गुड़ के पीस जो बड़े बड़े हैं। 2 बड़े हैं और एक थोड़ा सा छोटा है। इनको डाल देना पानी के अंदर। मीडियम फ्लेम चूल्हा जला दिया है। अब इसके अंदर 2 छोटी इलायची खुली हुई डाल देते हैं। खोल के डाला है मैंने। पानी को बॉयल कर लेना है। गुड़ वाले पानी को बॉयल आना शुरू हो गया है और गुड़ भी सारा इसके अंदर मिक्स हो चुका है। तो ये देखें, तो अब डाल देते हैं सिवैयाँ और अपनी फैमिली के मुताबिक सिवैयों को तोड़ लेना है। जितनी फैमिली हो, थोड़ी फैमिली हो, छोटी फैमिली हो तो थोड़ी सी बना सकते हैं, ज़्यादा फैमिली हो तो थोड़ा ज़्यादा बना सकते हैं। मिक्स कर लेना इन सिवैयों को। मीडियम फ्लेम चूल्हा रखा हुआ है और इनको पका लेना 10 मिनट तक। चम्मच इसी तरतीब से चलाते रहना है ताकि ये जुड़े नहीं सिवैयाँ आपस में। ये जो इसके ऊपर झाग आ चुकी है इसको उतार लेना है। उतार के सिंक के अंदर इसको डाल देना है। इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखें, सारी झाग को उतार लिया। और नॉर्मल मीठा खाना चाहें तो फिर तो ये बिल्कुल सही है और थोड़ा तेज़ खाना चाहें तो फिर इसके अंदर और गुड़ डाल सकते हैं। और ये नज़ले ज़ुकाम के लिए बनाई जाती हैं। काची वाली सिवैयाँ इनको बोला जाता है। इसके अंदर पानी होगा, ये पानी वाली बनेगी। गाढ़ा गाढ़ा सा पानी इसके अंदर बचा हुआ होगा। और इसकी भाप भी ली जा सकती है। इसका ढक्कन बंद कर देते हैं और फिर जो है ऊपर कपड़ा डाल लेते हैं और फिर जो है इसकी भाप ली जा सकती है। सिवैयों को दूर रखा जाता है और थोड़ा ऊपर होता है मुंह, और फिर भाप भी ले सकते हैं और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलता है नज़ले में इसका। अभी भी सबको नज़ला लग चुका था और उन्हीं के लिए तैयार कर रही हूँ और इससे काफ़ी सुकून मिलता है और नज़ला भी ठीक हो जाता है। अब इसका ढक्कन कर देते हैं बंद और ढक्कन बंद करके 5 मिनट तक पका लेना है। टोटल इनकी पकाई 10 मिनट की होती है और 5 मिनट हमने पहले पकाया था और 5 मिनट ढक्कन बंद करके पकाना है। लो फ्लेम चूल्हा रख के 5 मिनट तक पका लिया था और ये अब बन के तैयार हैं। और इसी तरह इनका शोरबा रखना है। ये देखें, ये शोरबे वाली हैं सिवैयाँ। वैसे इनका नाम काची वाली सिवैयाँ है। तो ये नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब इसका चूल्हा कर देते हैं बंद। तो अब डालते हैं एक बाउल के अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये देखें, इस तरतीब की होनी चाहिए और जब आप खाएंगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा इंशाल्लाह। आते हैं फाइनल लुक की तरफ।
हमारी बहुत ही ज़बरदस्त कांची वाली सिवैयाँ बन के तैयार हैं। इसी के साथ ही वीडियो भी ख़त्म। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।